गाइस, आपने नोटिस किया होगा जब भी हम बोर हो रहे होते हैं, थके हुए होते हैं या फिर नींद आ रही होती है तो हम यौन करते हैं, उबासी लेते हैं जैसे ये आदमी ले रहे हैं। तो क्या आपको पता है उबासी लेना या फिर यौन करना हमारी बॉडी के लिए अच्छा होता है? नॉर्मली जब भी हम थके हुए होते हैं ना तो हम उतनी सांस नहीं ले पाते जितना हम वैसे लेते हैं और इस वजह से बॉडी में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। उबासी लेने की वजह से हमारी बॉडी में ज़्यादा क्वांटिटी में ऑक्सीजन जाती है। आप नोटिस करना, जब भी आप उबासी लेते हो ना, आप एक अच्छी क्वांटिटी, एक ज़्यादा क्वांटिटी में ऑक्सीजन अपनी बॉडी के अंदर ले जाते हो। यॉर्निंग का एक और फ़ायदा है कि वो ब्रेन को ठंडा रखता है। एक्चुअली 2014 में एक स्टडी के अकॉर्डिंग जब 120 लोगों की यॉर्निंग की हैबिट्स को देखा गया था तो एक इंटरेस्टिंग बात ये निकल के आई थी कि यॉर्निंग एक से दूसरे को स्प्रेड होती है। जब भी आप किसी को उबासी लेते हुए देखोगे ना तो आपको भी उबासी आ जाएगी। गाइस, ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में।